वाराणसी में आज रुक-रुक कर बारिश हो रही है। मौसम काफ़ी सुहाना हो गया है। काफ़ी घने बादल छाए हैं। हल्की-हल्की धुंध जैसी लग रही है। आज सुबह 1 मिलीमीटर और पिछले 24 घंटे में 5.2 मिलीमीटर बरसात दर्ज की गई है। 2 दिन से वाराणसी में काफ़ी गर्मी थी। पारा 38 डिग्री सेल्सियस से भी ऊपर जा रहा था। वहीं दोपहर में उमस और धूप दोनों ने बेहाल कर रखा था। आज सुबह की बारिश के बाद से काशीवासियों को प्रचंड गर्मी से राहत मिल गई है। बाबतपुर स्थित मौसम विज्ञान विभाग के ऑफिस के अनुसार आज दोपहर का औसत तापमान 28 डिग्री सेल्सियस पार आ गया था। हवा 9 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बह रही थी। नमी 98% पर आ गई थी। मौसम विज्ञान विभाग के अनुमान है कि वाराणसी में 28 अगस्त यानी कि आज 29 अगस्त और 31 अगस्त को अच्छी बारिश के आसार हैं।